Students, whatever homework is given to you, you have to submit it on the very next day between 8 a.m. to 1 p.m. to the given WhatsApp number, and it is compulsory to submit your homework as your attendance will be marked on the basis of your submission. Hello everyone, this is Rajan Kumar with a new topic, and that is exercise 3.2 of chapter 3, playing with numbers of class 6 mathematics. Hey students, in previous lecture we have discussed about types of number, and what are they? Prime numbers, co-prime numbers, twin prime numbers, even numbers and odd numbers. Now in exercise 3.2 we will solve question 1. What is the sum of any two? First is given odd numbers, सेकेंड बी इवन नंबर्स. क्वेश्चन वन में जो है आपको पूछा गया है कि अगर हम कोई दो नंबर लें, ठीक है, और उनका सम करें तो क्या होगा. बट वहां पर दो नंबर्स क्या होंगे, तो यहां पर क्वेश्चन ए में बोला है अगर दो नंबर ओड नंबर्स हो उनका सम क्या होगा, और क्वेश्चन बी में बोला है अगर वे दो नंबर इवन नंबर्स हो तो उनका सम क्या होगा. तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल सॉल्व क्वेश्चन ए. और क्वेश्चन ए यहां पर हमें बोला ओड नंबर्स, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग ओड नंबर्स, जो टू ओड नंबर्स है उसमें मैं फोर एग्जांपल लेकर चलता हूं. 1 + 3 प्लस क्यों, क्योंकि मुझे यहां पर क्या बोला सम. ओके, तो यहां पर 1 और 3 ओड नंबर है. अब इनका अगर मैं सम करता हूं तो मुझे क्या मिलेगा, 4. नाउ दिस इज इवन नंबर. लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. फॉर एग्जांपल आई विल टेक टू ओड नंबर्स एज 7 + 9. Now find the sum of 7 + 9. We will get 16. Okay. Now another example. Take any two odd numbers. For example, I'll take 21 + 23. Okay. Here in 21, first digit is 1. In 23, first digit is 3. So they are odd numbers. We have studied about odd numbers in previous lecture. Now add them. We will get, now again 44 is a even number. So when we find sum of any two odd numbers, we will find that the sum of odd numbers is always even number. So we will write here sum of odd numbers is always even numbers. Okay, sum of odd numbers is always even numbers. यहां पर हमें यह ध्यान रखना है. नाउ इन क्वेश्चन बी फॉर एग्जांपल यहां पर हमें दो इवन नंबर्स लेने हैं और उनका सम जो है फाइंड आउट करना है, और हमें बताना है कि इनका सम जो है क्या आता है, इवन नंबर्स या ओड नंबर्स. लेट्स सॉल्व दिस. फॉर एग्जांपल आई विल टेक टू एनी टू इवन नंबर्स फॉर लाइक 2 and 4. Now I will find the sum of both 2 and 4. I will get 6. For another example, here are two even numbers as 8 and 10. When I find the sum of 8 + 10, I will get 18. Now another example, I'll take two even numbers as 16 and 24. When I find the sum of 16 and 24, I will get 40. Here 40 is also an even number. So we can see that when we add two even numbers,
then the result is also even number. So we will write sum of any two even numbers is always even numbers. ये हमें ध्यान रखना है. Now we will move on our question 2. In question 2, state whether the following statements are true or false. क्वेश्चन 2 में जो है हमें जो स्टेटमेंट्स गिवन है वे स्टेटमेंट्स ट्रू है या फॉल्स है ये हमें बताना है. नाउ फॉर स्टेटमेंट ए द सम ऑफ थ्री और नंबर्स इज इवन. आपको बताना है इसमें कि कोई तीन और नंबर्स हैं और उनका सम जो है वो इवन नंबर होता है ये हमें बताना है कि वो ट्रू है या फॉल्स है. लेट्स चेक 4, 3 odd numbers. I will take 3 odd numbers as 1, 3 and 5. Now I will find the sum of these 3 odd numbers. I will get 1 plus 3 plus 5 as 9. Okay. Now the sum of 1 plus 3 plus 5 that is 9. Now 9 is an odd number. Odd number. Okay. Let's take another example as 7 plus 9 plus 11. These are also odd numbers. Okay. According to question, I will take 3 odd numbers. Now add them. I will get 7 27. That is also O for odd and for number. Now, according to this, this statement is false. So, the sum of three odd numbers is even. Here in the statement is given even. But here we find the sum of three odd numbers as odd numbers. Okay, so given statement is false. So, right here, F for false. Now, for statement B, the sum of two odd numbers and one even numbers is even. Let's see. Here, first of all, we will find sum of two odd numbers. Okay. For this, I will take two odd numbers now and one even numbers. And after that, I will add one even numbers to the sum of two odd numbers. Okay. Now, we will find that what is the sum even or odd. For example, I will take 1 and 3 as two odd numbers. Now I will find the sum of these two odd numbers. Okay. Now it will be 4 again and 1 even numbers. So yahan par jo hai humne do odd numbers liye और उसमें एक इवन नंबर इनका जो सम है वो 4 आया और इसमें एक इवन नंबर सपोज मैं 2 लेता हूं तो यहां पर इनका जो सम है वो कितना आएगा 6. ओके अब 6 क्या है एक इवन नंबर है. दिस इज एन इवन नंबर. ओके नाउ लेट्स टेक अनदर एग्जांपल. दीज आर टू ओड नंबर्स. ओके नाउ आई विल टेक एनी इवन नंबर्स एज 4. Now find out the sum. Here I add these three numbers together. So 5 plus 7 12 and 4 16. Here 16 also is an even number. So according to this statement is true. So we will write here T for true. For statement C, the product of three odd numbers is odd. Let's see. According to the statement, I take three odd numbers as 1, 3 and 5. Now, we have to find the product of these. So, put multiplication sign. Now, multiply them. 1 3 is 3 and 3 5 is 15.
So 15 is the product of these three odd numbers. Now according to the statement, the product is odd. Hey, product is odd numbers. O means odd and means number. Let's check another example. For this, I will take three odd numbers as 7, 1 and 7. These are also odd numbers. Let's find the product of these. 7 means just 7 and 7, 7 is 49. Now in 49, one digit is 9. Now according to the definition, if the one digit of any number is 1, 3, 5, 7 and 9, so the given number is an odd number. Okay. So here 49 is also an odd number. Now according to this, given statement is true. So write here T for true. For statement D, if an even number is divided by 2, the quotient is always odd. इसमें आपको बताया गया है कि अगर किसी इवन नंबर्स को हम 2 से डिवाइड करें तो जो क्वेश्चन आएगा वह हमेशा हमेशा क्या रहेगा, एक ओड नंबर रहेगा. लेट्स सी. फॉर दिस आई टेक इवन नंबर ओके एज 4. नाउ अकॉर्डिंग टू द स्टेटमेंट आई विल डिवाइड इट बाय दिस 2. Divide it here. When we divide 4 by 2, we will get 2 to ja 4. Now subtract them 0. Here quotient is an even number. Let's check another example. Here 50 is an even number. Now I will divide it by 2. First of all, I will divide 5 by 2. Here I will get 2 to ja 4. Okay, divide 4 from 5, you will get 1. Now write down 0. Now divide 10 by 2, 2 5 ja 10. Subtract them, you will get 0. Here also, here this number is odd numbers. Okay. Now we have seen two examples. Our first example was this. Now according to these two examples, in first example we get a quotient and that is even numbers. Now this example we will get quotient as 25. Now 25 is an odd number. तो यहां पर जो है अलग अलग नंबर्स को, कोई दो अलग अलग इवन नंबर्स को जब मैं 2 से डिवाइड करता हूं तो ऐसा जरूरी नहीं है कि मुझे क्वेश्चन जो है वो हमेशा ओड नंबर ही मिले. यहां पर मुझे ओड नंबर मिलता है बट यहां पर मुझे इवन नंबर मिलता है. तो इसके अकॉर्डिंग टू जो है गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स. एफ फॉर फॉल्स. फॉर स्टेटमेंट ई, all prime numbers are odd. Statement E में आपको बोला है all prime numbers are odd. अब हम जानते हैं prime numbers हमारे पास क्या थे, वे number जिनके only two factors हो. कौन कौन से, एक तो one और खुद वो numbers. अब ऐसे numbers कौन कौन से थे, 2, 3, 5, 7 and so on. ओके, तो अब इसमें बोला ऑल प्राइम नंबर्स. अब ऑल प्राइम नंबर्स में इनकी अगर हम बात करें तो ये तो ओड हैं बट यहां पे 2 जो है वह क्या है, एक इवन नंबर है. क्या है, एक इवन नंबर है. तो अब ओड में तो ये इवन नंबर भी आ गया तो इसके अकॉर्डिंग टू जो है गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स होगा. तो यहां पर हम लोग लिखेंगे फॉल्स. फॉर स्टेटमेंट एफ, प्राइम नंबर्स डू नॉट हैव एनी फैक्टर्स. अभी हमने बात की कि जो प्राइम नंबर्स होते हैं
उनके मिनिमम टू फैक्टर्स तो होते ही हैं, और वे कौन कौन होते हैं, एक तो वन और एक रो नंबर, ठीक है। बट यहाँ पर क्या बोला है, प्राइम नंबर्स डू नॉट हैव एनी फैक्टर्स, तो इसके अकॉर्डिंग टू गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स। फॉर स्टेटमेंट जी, सम ऑफ टू प्राइम नंबर्स इज ऑलवेज इवन। लेट्स सी, प्राइम नंबर्स क्या थे, 2, 3, 5, 7 एंड सो ऑन। अब यहां पर हम फर्स्ट टू प्राइम नंबर्स की बात करते हैं, और इनका मैं सम फाइंड आउट करूंगा, 2 + 3 क्या आएगा, 5। अब इन दो प्राइम नंबर्स की मैं बात करूं और इनका सम फाइंड आउट करूं तो मुझे क्या मिलेगा, 8। अब इन दो प्राइम नंबर्स की अगर मैं बात करूं, 5 + 7 मुझे क्या मिलेगा, 12। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं इस पेयर के लिए प्राइम नंबर 2 और 3 के लिए जो है मुझे सम जो है और मिलता है, और बाकी के जो भी नंबर्स हैं ओके, और उनका सम जो है मुझे कितना मिलता है, इवन नंबर से मिलता है। तो इसके अकॉर्डिंग टू अगर हम लोग देखें तो बोला है सम ऑफ टू प्राइम नंबर्स इज ऑलवेज, क्या बोला है, ऑलवेज इवन। बट यहाँ पे 2 और 3 के लिए 5 मिलता है और बाकी सब के लिए हमें ओड मिलता है, तो गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स होगा। तो यहां पर मैं लिखूंगा F for false. For statement H, 2 is the only even prime number. अभी हमने देखा prime numbers क्या, 2, 3, 5, 7, 11 and so. अब इसमें 2 को छोड़कर के हम लोग अगर किसी भी numbers की बात करें तो वे सारे क्या हैं, odd numbers हैं। क्या है, odd numbers हैं। But यहाँ पे 2 एक अकेला जो है वह है इवन नंबर है, तो स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग टू 2 इज द ओनली इवन प्राइम नंबर। तो यहां पे 2 इन प्राइम नंबर्स में 2 एक अकेला ऐसा नंबर है, ओनली मतलब केवल अकेला एक ऐसा नंबर है जो इवन है, तो इसके अकॉर्डिंग टू जो है गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू। तो यहां पर मैं लिखूंगा टी फॉर ट्रू। फॉर स्टेटमेंट आई, ऑल इवन नंबर्स आर कंपोजिट नंबर्स। स्टूडेंट्स यहां पर बोला है ऑल इवन नंबर्स आर कंपोजिट नंबर्स। अब यहां पे इवन नंबर्स की अगर हम बात करें तो इवन नंबर्स में क्या होगा, 2, 4, 6, 8 एंड सो ऑन। अब कंपोजिट नंबर क्या था, प्रीवियस लेक्चर में हम कंपोजिट नंबर का डेफिनेशन सीख चुके हैं, उसमें बताया गया था कि कोई नंबर जिसके मोर देन टू फैक्टर्स हो वे कंपोजिट नंबर कहलाता है। अब हम इवन नंबर्स की यहां बात कर रहे हैं तो यहां पर 2 को छोड़कर के जितने भी नंबर्स हैं उनके मोर देन टू फैक्टर होंगे। 4 की हम बात करें तो 4 के फैक्टर क्या होंगे, 1, 2 एंड द नंबर इटसेल्फ 4। 6 की अगर हम लोग बात करें तो 6 के फैक्टर्स क्या होंगे, 1, 2, 3 एंड द नंबर इटसेल्फ 6। इसी तरह से 2 को छोड़ करके जो भी नंबर है उन सब के मोर देन टू फैक्टर्स होंगे, बट यहां पर 2 के ओनली टू फैक्टर्स ही होंगे, और डेफिनेशन के अकॉर्डिंग टू जो है ये क्या होगा, रॉन्ग होगा। ओके, इसमें बोला ऑल इवन नंबर्स, अब ऑल में तो 2 भी आ गया, तो इसके अकॉर्डिंग टू गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स। तो यहां पर मैं लिखूंगा एफ फॉर फॉल्स। फॉर स्टेटमेंट जे, द प्रोडक्ट ऑफ 2 इवन नंबर्स इज ऑलवेज इवन नंबर्स। लेट्स सी, स्टेटमेंट में बोला द प्रोडक्ट ऑफ 2 इवन नंबर्स, तो यहां पर फर्स्ट ऑफ ऑल 2 एंड 4 का मैं प्रोडक्ट निकालूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, 2, 4 + 8। नाउ 4 एंड 6 का मैं प्रोडक्ट निकालूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, 24। नाउ 6 एंड 8 का मैं प्रोडक्ट निकालूंगा तो मुझे कितना मिलेगा, 48। आप अभी इसी तरह से आप एनी 2 इवन नंबर्स को ले सकते हैं और उसका प्रोडक्ट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आप देख रहे हो जो रिजल्ट मुझे मिल रहा है वह क्या मिल रहा है, एक इवन नंबर मिलता है। ओके, तो इसके अकॉर्डिंग टू गिवन स्टेटमेंट क्या होगा, ट्रू होगा।